ये वीडियो आपके लिए है। बात करने का दिलासा देकर उसने सुबह तक मुझको जिगाए रखा। मैं कैसे बोल दूँ हंसकर यहाँ पर कि आल फाइन है। मुसलसल 1 घंटे से वो ज़ालिम ऑनलाइन है। तेरे जाने के बाद न रात की खबर न सुबह को चैन। तुझको सोचा बहुत मगर पकारा नहीं यार। तुझको सोचा बहुत मगर पकारा नहीं।